जम्मू कश्मीर में भारी बारिश के चलते कई इलाकों में पानी भर गया है। नदियां और नाले खतरे के निशान से ऊपर बह रहे हैं। सीएम उमर अब्दुल्ला ने तमाम मुत्तलिक महकमों को हाई अलर्ट रहने की हिदायत दी है। सीएम ने ट्वीट करके मालूमात देते हुए बताया कि कंट्रोल रूम एक्टिव है और सीएम ऑफिस तमाम महकमों से लगातार राब्ते में है। सीएम उमर ने लिखा कि मुतासिर इलाकों में नाली निकासी और जरूरी सर्विसेज जैसे पानी और बिजली की बहाली को तरजीह दी जा रही है। वहीं वजीर आला के जरिए लोगों को अलर्ट रहने और इंतजामिया की हिदायत पर अमल करने की हिदायत दी गई है।